असलकुम शश्रिया नमस्कार आप सुन रहे गुलाब जापटिया ये सरधार है यहाँ से मच्छु नदी का उत्पादन उत्पत्ति होती है और ये चोटीला आप देख रहे हो ये सरधार से यहाँ से ऊपर ये सरधार में जितनी बारिश होती है अनंतप्र दही सरा वो डेली और ये चोटीला तक चोटीला तक ये सब पानी मछु में आता है ये सरदार यहाँ से मच्छु नदी होकर सरदार की धार में से होकर यहाँ से ये बोगरा बेडोली बराबर रखाड़ा माल झोगा बराबर यहाँ से होकर के बड़ा सर हम बेटी यहाँ होकर मछू नदी जीवा पर से होकर वहाँ कुआर ये मच्छू नदी मच्छू डैम आ गया और ये मच्छू डैम अमेरिका केशु भाई पटेल मुख्यमंत्री थे तब ये जब बंधा रहा था तब उसमें वो चक्की आटे पीसने की चक्की चला रहे थे उस टाइम का ये बांध है और अभी ये बहुत पुराना हो गया है और नई शायद बनाई होगी गवर्नमेंट ने लेकिन मेरे को नहीं मालूम है, और ये कदा ये मच्छू एक डैम में मोरबी गुनाथ में उन्नीस सौ उगन में जो आया था उस टाइम इसके ऊपर अठारह अठारह फुट का एयरफ्लो था तो ये रिवर है ये पहला गाँव जालसी का पड़ता है हॉलमट जहाँ हमारे मोदी साहिब थे वो आज जब हो, होना रहता है तब और ये मच्छू नदी के कांठे जितने भी गांव आते हैं ये कोठी अब देख लो कोठी ये जोधपुर बराबर और यहाँ पे ये का अब देख रहे मई का ये भी बिल्कुल नदी के किनारे का गांव है बराबर यहाँ से आगे भी जाते हैं तो ये सब मच्छू नदी के बगल में जो खेत है ये सब जोतपर कोठी का गारिया बराबर है गारिया गांव की सीम अगर मच्छू नदी में चोटीला तो से लेकर सरधार तक तो बहुत ज़्यादा बारिश होती है पंद्रह बीस इंच बराबर तो सब इसमें पानी आ जाते हैं और मच्छु काटे जितने किसान गांव सभी है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान होने की संभावना हो सकती है रस्सी काटे और उसके बाद देखते आगे क्या क्या गांव आते हैं मच्छू वाकानेर केराड़ा को भी नुकसान होगा उसकी लैंड भी वो ज़्यादा पानी आएगा तो हो तो जाएगी उसके आगे देखते हैं कमल पर को भी नुकसान होगा वाकर में घुस जाएगा ज़्यादा पानी आया अगर वो मोरबी होना हुआ ऐसा बारिश हुआ तो हो सकता है कि इससे भी ज़्यादा नुकसान आ सकती है अगर मच्छू एक डैम को हम गेट सिस्टम जैसे मोरबी भी हमारा बे नंबर है मछु ऐसे नाली सिस्टम की होती तो शायद जो नदी काटे के आ, किसान और गांव में जो जानमाल होता है ज़्यादा पानी आने से उसको हम मैनेज कर सकते हैं ये पंचासर को भी ज़्यादा डैमेज होने की संभावना है उसके आगे देखते हैं तो ये अभी ब्रिज है ये पंचासर बाईपास बराबर जो निकलता है वो जामनगर को वो भी बंद है वो भी डैमेज हो गया है अभी ये बंद है पंचाशर नदी के ऊपर जो ब्रिज है वो भी बंद है उसके आगे देखते हैं वगासिया वगासिया के भी काफ़ी गांव में तो पानी घुस ही जाएगा ज़्यादा पानी आएगा एयरफ्लो ज़्यादा होगा लेकिन उसकी जो किसानों की ज़मीन है उसमें भी ये सब ज़मीन आप देख रहे हैं उसमें भी नुकसान होगा और वगासिया से आगे आए तो ये मच्छू मच्छू आप देख रहे बड़ा करेंगे तो ये मच्छू एक होती है हो और यहाँ से देवरी से आगे वो मच्छू आसोई नदी होती है वहाँ भी पानी यहाँ एक होता है और इधर दो दो नदियाँ एक हो जाती है मच्छू और आसोई तो ज़्यादातर नुकसान यहीं से चालू होता है यहीं से वाकिया गांव वाकिया एक ये मेरा लोकेशन है अभी मैं इस टाइम वाकिया तीन में हूँ बराबर तो ये एक गांव को बहुत ज़्यादा नुकसान संभावना होती है जो नदी काटे एक नंबर के अगल बगल में नीचे जितने गांव आते हैं ये पंचसिया है ठाण पर उसकी जमीन भी डैमेज होने की शक्यता है ये पंचसिया यहाँ बे नंबर पानी का वो फेल यहाँ तक रहता है इसे आगे देखते हैं ये बे नंबर डैम है मोरबी का जो मच्छूनारत हुआ था डैम तक आ गए मच्छू बे नंबर के गेट भी देख लो आप पहले ये वाला हिस्सा था यहाँ से टूटा था मच्छू यहीं से टूटा था ये जो आप देख रहे हो ना इधर ये नाली से आगे का यहीं से टूटा था ये बाजू में गांव है कौन सा है देख लो लक लप, लखपीर नगर और और यहीं से मच्छू बेड़े हुआ था तो ये देखो मोरबी की हालत क्या हो गई थी ये रवा पर मोरबी देखो मोरबी सभी को नुकसान हुआ था तो मेरी ये मांग है सभी भाइयों से ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सुनिए और अच्छा लगता है तो गवर्नमेंट को कुछ इसके ऊपर एक्शन भी लेना चाहिए ये मच्छू मच्छू और आँसू यहाँ पे एक होती है तो मच्छू में ज़्यादा पानी आने से छः सात साल पहले ऐसे हुआ था पहले ये आशोई नदी आई हुई थी वो कणकोट से लेकर खेरवा से लेकर यहाँ पे देवरी से वो कणकोट खेरवा से धाधर द्वार का तीथुआ देवरी वहाँ से होकर यहाँ मिलती है चलो उसका भी लोकेशन हम डाल देते हैं आपको ये राती देवरी उससे आगे ये वर्ष का एतिथवा, तिथुआ पिथुरा पांच द्वारका सिंधावधर चुनी कलावड़ी खेरवा शादी यहाँ से आती है वन जा रहा, ये मछू सॉरी आशुई नदी यहाँ से आती है और इधर तक जाती है समझ गए दोनों का पानी यहाँ पे इकट्ठा होता है तो यहाँ बहुत प्रेशर लगता है और यहाँ से जो दोनों रिवर एक हो जाती है तो यह सब मच्छू नदी आशुए का पानी नहीं गया अंदर आने देती तो यह सब वाकिया गाँव यहाँ से सभी किसानों की जमीन देख रहे हो ना पटाई ऐसा है और मोरबी होना के वक्त यहाँ से सीधा ही पानी घुस गया था यहाँ से होकर किया दो नंबर और तीन नंबर के बीच में होकर यहाँ से होकर पंचसिया से भी नहीं नदी से नहीं नदी से, से इस साइड इधर ये जो आप देख रहे हो ना वो यहाँ से दो नंबर में मिल गया था पर से डायरेक्ट ये दो नंबर की दो नंबर डेम आ गया तो यहाँ से मिल गया था तो मेरी गवर्नमेंट से इल्तजा है कि मचू को आप नाली सिस्टम करिए हो सकता है कि आगे ज़्यादा बारिश होने की वजह से अगर ये चोटीला और सरधार के बीच बहुत ज़्यादा बारिश हुई है चोटीला और सरधार तो हम उस टाइम गेट को खोल करके गेट को ये सरदार देख रहे हो यहाँ जो चोटीला है ये सब पानी एक नंबर में आता है और एक नंबर में से होकर दो नंबर में चला जाता है ये एक नंबर है और सबसे ज़्यादा मार यहीं पे पड़ता है ये मेरा गांव है यहीं पर ये पर पे। है यहाँ मच्छू यक और आशु नदी दोनों एक हो जाती है तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के गांव मच्छु यक के अगल बगल आते हैं और उसकी जमीन भी वहीं पे है वाकिया रणकपुर पंचसिया बघासिया देवरी चंद्रपुर उससे आगे राजा रा, वाला तो नहीं हो सकता चीन छिंदरा गारिया रसीगढ़ जोधपुर मैका ये सब गांव को बहुत ही डेंजर इलाके में है और गवर्नमेंट ने वो एक नंबर डैम बना भाई जब चक्की चला रहे थे उसके हिसाब से आज तक कोई कुछ नहीं किया है और किया है तो इतनी सेफ्टी तो नहीं है यहाँ एक नंबर में हम नाली सिस्टम करें अगर दो भी नाली फिट कर दे तो ऊपर ज़्यादा बारिश हो हम यहाँ से पानी आसानी से छोड़ सकते हैं और हमारे किसान भाइयों के लैंड और गांव में जो आदमी बचे हुए उसकी सेफ्टी हो सकती है बेसी ऑल बेस्ट ऑफ लक And Jakoti is very, very great person. Don't worry, India is great. Quality means India. Best of luck. Wish you all the best.